डिटेक्टर छोटा होता है, लेकिन इसके अंदर कमाल की टेक्नोलॉजी छिपी है। इसके सेंसर के अंदर एक छोटी सी लाइट बीम लगातार चलती रहती है। जब हवा साफ हो तो ये लाइट सीधी बाहर निकल जाती है, लेकिन जैसे ही धुआं कमरे में बढ़ता है, धुएं के कण उस लाइट को तोड़ देते हैं और उसका कुछ हिस्सा सेंसर को टकरा जाता है। बस यही चेंज डिटेक्टर को सिग्नल देता है कि खतरा है। तुरंत अलार्म बज जाता है ताकि आप जाग जाएं और सेफ रह सकें। छोटा गैजेट लेकिन लाखों जिंदगियां बचाने वाला। दोस्तों, ये थी आज की वीडियो, और ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को फॉलो करते रहें। और अगली वीडियो कौन से टॉपिक पे चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। थैंक यू गाइस, शुक्रिया।